छत्तीसगढ़ में अगला 24 घंटा के भीतर बरसात हो सकते और बता दो एक जाड़ और बाढ़ जाही ठिठुरन बाढ़ जाही। एक और तो छत्तीसगढ़ में पारा गिरा थे जाड़ बाढ़ गए, दूसर ओर मौसम विभाग की ओर ले अलर्ट जारी करे गए कि छत्तीसगढ़ के कई जिला मन में अगला 24 घंटा के भीतर बारिश हो सकते है, अलर्ट जारी करे गए हैं। अब एक खबर हुआ थे तो आप बता दो कि उत्तरी पश्चिम बंगाल के खाड़ी में दबाव बने हैं, जेकर चलते जिन दबाव है वो चक्रवाती तूफान के रूप ले सकते और ये चक्रवाती तूफान तमिलनाडु पौंडुचेरी होते हुए आगू बढ़ सकते हैं और छत्तीसगढ़ तक पहुंच सकते हैं। ऐसे में अलर्ट जारी करेंगे, सब बोला अलर्ट रहे की जरूरत है। कमेंट बॉक्स ऊपर कमेंट करके बताओ कि आप मन यहाँ जाड़ा कतका पड़ा थे, कौन कौन ले जिला ले हो, आओ अपन अपन रजाई साल ला निकाले हो कि नहीं, ये जरूर बताओ। वीडियो ला शेयर करो। जय जोहार।